हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को दबाएं। लेटेस्ट न्यूज सबसे पहले देखने के लिए 102 सुरंगें, 102 पुल और 96 किलोमीटर का सफर, कुछ ऐसा ही है कालका शिमला वर्ल्ड हेरिटेज ट्रैक। कालका से शुरू होने वाले ये विश्व धरोहर रेल मार्ग पहाड़ों और घुमावदार मोड़ों से पहाड़ों की रानी शिमला तक सैलानियों को पहुंचाता है। 9 नवंबर 1903 में इस रेल मार्ग की शुरुआत हुई थी। ये रेलवे ट्रैक टूरिस्ट के लिए हमेशा आकर्षण का केंद्र रहा है। रोजाना हजारों पर्यटक प्रकृति के सुंदर नजारों का लुत्फ लेते हुए सफर करते हैं। 102 पुल और 4 मंजिला स्टोन आर्च पुल व मनमोहक घाटियों से गुजरने वाला ये कालका शिमला हेरिटेज ट्रैक टूरिस्ट को आकर्षित करता है। कालका शिमला रेलवे ट्रैक का निर्माण कार्य सन 1898 में शुरू हुआ। उस दौरान इसके निर्माण के लिए 86,78,500 रुपीस का बजट रखा था, लेकिन निर्माण पूरा होते वक्त ये बजट बढ़कर दुगना हो गया। इस प्रोजेक्ट को पूरा करने की जिम्मेदारी ब्रिटिश चीफ इंजीनियर HS हेलिंगटन को दी गई थी। 9 नवंबर 1903 को वायरसाय लॉर्ड कर्जन ने इसका आगाज किया था। यूनेस्को ने 8 जुलाई 2008 में इसे वर्ल्ड हेरिटेज साइट की लिस्ट में शामिल किया। बता दें कि ये रेल ट्रैक समुद्र तल से 2075 मीटर की ऊंचाई पर है। इस ट्रैक पर टॉय ट्रेन चलती है। कालका से शिमला तक पहुंचने के लिए इसके जरिए 5 से 6 घंटे लगते हैं। रेलवे ट्रैक के निर्माण में सोलनवासी बाबू बलखू राम का योगदान काफी अहम माना जाता है, इसलिए उनके नाम पर शिमला में एक संग्रहालय भी है। कहते हैं कि जब ट्रैक के लिए सर्वे किया जा रहा था तो बलखू राम ने ही सर्वे टीम और चीफ इंजीनियर के साथ इसकी रूपरेखा बनाने में काफी मदद की थी। सामान्य सीजन में रोजाना इस ट्रैक पर 1,500 से 2,000 लोग सफर करते हैं। ऐसा भी माना जाता है कि इस ट्रैक के निर्माण की योजना अंग्रेजों ने किन्नौर में तय की थी। इसे कल्पा तक बनाने का प्लान था, लेकिन बाद में ये शिमला तक ही बनाया गया। मौजूदा समय में इस ट्रैक पर 6 ट्रेनों का संचालन होता है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को दबाएं। लेटेस्ट न्यूज सबसे पहले देखने के लिए